कार ड्राइविंग ड्राइविंग रूल्स पहले चलते हैं। फिर यार ये तो पूरा लॉटेड है। अवेलेबल फर्स्ट देखते हैं, लोडिंग ले रहा है भाई। और जाओ भाई, पुलिस स्टेशन है ये। Hi officer, I want a driving license. Hey, all right, you have to practice driving ओ rules, भाई then पहले pass the test. ड्राइविंग लाइसेंस Okay देखना officer, पड़ता I है, will start from मतलब today. कोटा पूरा Great, you होता can है go now. Car is parked outside. तब फिर जाके मतलब वो कर सकते हो, ड्राइविंग कर सकते हो। अब जाने अब आ गया Disclaimer, ड्राइविंग this के is लिए। tutorial. चलो Use भाई, left indicator when turning left. अच्छा मतलब यहाँ वो होता है, पहले सिखाते हैं, मतलब ड्राइविंग टेस्ट होता है पहले। फिर चलते हैं भाई, लेफ्ट जाना है हमको। ओ भाई ओ भाई ओ भाई, ओ नो। चलो भाई चलो भाई, ये नया है भाई। पीछे चल पीछे चल, बैठ जाना पड़ेगा हमको।